सितंबर 1940 में एक गजब का इंसिडेंट हुआ। इस दिन ऑस्ट्रेलिया के आसमान के ऊपर दो प्लेन एक दूसरे से कोलाइड यानी एक दूसरे से टकरा गए और टकराने के बाद ये दोनों एक दूसरे से इंटरलॉक्ड यानी एक दूसरे से चिपक गए। उन दोनों प्लेन्स के टकराने के बाद ऊपर वाले प्लेन के इंजन ने काम करना बंद कर दिया, लेकिन नीचे वाले प्लेन के इंजन में कोई गड़बड़ नहीं हुई और वो ठीक से काम कर रहा था। तो आप मानोगे नहीं कि उस सही इंजन के चलते ही दोनों प्लेन्स ने सेफली लैंड कर लिया और इस घटना में एक भी व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई और सारे लोग सुरक्षित बच गए। लगता है कि ये दोनों प्लेन्स बचपन के बिछड़े हुए दोस्त थे।